तो आज मैं बताने वाला हूँ टॉप 10 बेस्ट हिंदी डब्ड एनिमेस जो तुम्हें मिल जाएंगे करेंची रोल पे। तो चलो शुरू करते हैं। 10th नंबर पे है सोलो लेवलिंग, जो कि एक कोरियन मानवा पे बेस्ड एक्शन फैंटेसी एनिमे है विद 11 एपिसोड्स, जो तुम्हें हिंदी डब में मिल जाएगा करेंची रोल पे। तो सोलो लेवलिंग में ऐसा दिखाया जाता है कि दुनिया मॉन्स्टर से भरी पड़ी है और इन मॉन्स्टर्स को ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटी को मॉन्स्टर से बचाने के लिए काम करते हैं हंटर्स। और हमारा मेन कैरेक्टर भी एक हंटर है, पर बाकियों से काफ़ी वीक है। एक दिन जब वो डंजन में मरने ही वाला होता है, उसे एक मिस्टीरियस पावर कॉल्ड सिस्टम बचा लेता है और उसे पावर्स मिल जाती हैं। और पावरफुल होने के बाद वो डिसाइड करता है कि वो सारे अपने एनिमीज़ को मारेगा और उसके बाद डंजन्स के पीछे का राज जानेगा। तो अब देखो क्या करता है वो आगे। एक अच्छा शो है, इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे फाइट सीन्स भी हैं और काफ़ी पॉपुलर भी है ये एनिमे। और 9th नंबर पे है बुचीगिरी, जो कि इसी साल आया है। इसको एनिमेट किया है मापा ने। ये तुम्हें हिंदी डब में मिल जाएगा क्रंची रोल पे। इसके 18 एपिसोड्स हैं। इसमें कहानी दिखाई जाती है अराजिन की, जो जब एक हाई स्कूल में एनरोल करता है जहाँ इस पुराना दोस्त भी होता है। वो दोनों मिलके स्ट्रॉन्गेस्ट बंदे वो लड़ाई कर लेते हैं टाउन के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बंदे से। फिर आगे देखो कि इसमें क्या होता है। इससे ज़्यादा मैं स्पॉइल नहीं करूँगा क्योंकि स्पॉइल करने लायक कुछ है नहीं। स्टोरी काफ़ी लीनियर है, तुम्हें पसंद आ सकती है। इसका एनिमेशन अच्छा है, इसको एक ट्राई दे सकते हो। 8th नंबर पे है कोड गीस, जो कि एक साइकोलॉजिकल साईफाई एनिमे है। इसमें स्टोरी है लेलाउज की, जिसके पास गीस की पावर होती है। इससे इससे वो किसी को भी अपनी ओबीडिएंट बना सकता है और वो इस पावर का यूज़ करता है ब्रिटेनियन एम्पायर को डिस्ट्रॉय करने के लिए। इससे ज़्यादा मैं स्पॉइल नहीं करूँगा। ये एक अच्छा शो है जिसे डेथ नोट से भी कंपेयर किया जाता है। इसकी IMDb पे 8.7 की रेटिंग है, तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है कि अगर इसमें अभी तक जो भी मैंने एनिमेस बताए हैं उन सब में से ये सबसे बेटर है। मैं सही बता रहा हूँ। इसको बहुत ही ज़्यादा पूजा जाता है, इसकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है। अच्छा शो है ये, अगर तुमने अभी तक नहीं देखा है तो तुम्हें देख लेना चाहिए क्योंकि ये हिंदी में अवेलेबल है क्रंची रोल पे और इसका हिंदी डब अच्छा है। 7th नंबर पे है डार्लिंग इन द फ्रैंक्स। ये एक साईफाई मॉन्स्टर रोमांस एनिमे है। इसमें स्टोरी है कुछ बच्चों की जो कि बड़े बड़े रोबोट्स कंट्रोल करते हैं और इनका नाम होता है फ्रैंक्स, ताकि ये फ्रैंक्स नाम के रोबोट्स कंट्रोल करते हैं ताकि ये क्लैक्सोसॉरस से फाइट कर सके। आई होप कि मैं सही से प्रोनाउंस कर रहा हूँ। ये इनसे फाइट इसलिए करते हैं ताकि ह्यूमैनिटी को बचाया जा सके। तुम्हें ऐसा लग रहा होगा कि ये तो इवेंगेलियन से काफ़ी हद तक सिमिलर है। हाँ है, और पर ये इवेंगेलियन के लेवल का नहीं है। पर अगर तुमने हाल ही में इवेंगेलियन देखा है और तुम सोच रहे हो कि कुछ उसके जैसा देखना है, तो एक बार ट्राई दे ही सकते हो। ये ज़्यादा तुम्हें बोर नहीं करेगा। सो बाकी ठीक ही है एनिमेशन इसका। 6 नंबर पे है मैसल मैजिक एंड मसल्स। ये एनिमे तुम्हें हैरी पॉटर की याद दिला देगा। इसमें स्टोरी है मैस की, जिसके पास मैजिक यूज़ करने की पावर नहीं होती, पर इस एनिमे के वर्ल्ड में हर किसी को मैजिक यूज़ करना। फिर मैस एक मैजिक स्कूल में एडमिशन लेता है अपनी स्ट्रेंथ की हेल्प से। इस एनिमे में ज़्यादातर चीज़ें हैरी पॉटर से उठाई हैं, पर फिर भी इसमें कुछ यूनिक चीज़ें भी हैं जो इसे अलग बनाती हैं। तो इसको एक ट्राई दे सकते हो। ये एक अच्छा शो है, काफ़ी अच्छा एनिमेशन है इसका और अभी काफ़ी पॉपुलर भी चल रहा है। 5th नंबर पे है सांगरी ला फ्रंटियर। ये एनिमे पिछले साल ही आई थी। इसमें हमें स्टोरी दिखाई जाती है हिजू टोमे की, जो कि एक बंदा होता है जो कि सिर्फ बेकार गेम्स खेलता है और बेकार गेम्स खेल खेल के एक स्किल डेवलप कर लेता है। और फिर जब वो एक पॉपुलर गेम को खेलता है जिसका नाम होता है सांगरी ला फ्रंटियर, वो काफ़ी अच्छा प्लेयर बन जाता है इस गेम का। इसके 24 एपिसोड्स हैं। इसमें तुम देखोगे कि कैसे ये बंदा आगे और भी हिडन सीक्रेट्स पता करता है इस गेम के, और बहुत से बढ़िया-बढ़िया फाइट सीन्स है इसमें। तुम इसको एक ट्राई दे सकते हो। और बाकी ये क्रंची रोल पे फ्री में नहीं पर हिंदी में अवेलेबल है, तो जाके एक बार ज़रूर देखना। 4th नंबर पे है स्पाई एक्स फैमिली। इस एनिमे में स्टोरी है एक स्पाई की, जो कि एक फैमिली असेंबल करता है ताकि एक एलाइट प्राइवेट स्कूल को इन्फिल्ट्रेट कर सके। पर उसे पता नहीं होता कि जो उसने फैमिली असेंबल करी हो नॉर्मल नहीं है। उसकी वाइफ, जो कि एक असैसिन है, उसकी अडॉप्टेड बच्ची जिसके पास साइकिक पावर्स होते हैं, जिससे वो किसी के भी माइंड को पढ़ सकती है। ये एनिमे 2022 में आई थी। इसके 2 सीज़न से 37 एपिसोड्स और ये एनिमे बढ़िया है, जिसका एनिमेशन काफ़ी अच्छा है, तो इसको एक ट्राई दे सकते हो। एक ट्राई करिए, इसका काफ़ी बड़ा फैन बेस है, एक सच में अच्छा एनिमे है। अब चलते हैं 3rd नंबर की तरफ। तो 3rd नंबर पे जो एनिमे है वो है चेनसो मैन। इसके बारे में तुमने सुना ही होगा, काफ़ी पॉपुलर एनिमे है। तो तुम्हें मैं बता दूं कि ये तुम्हें हिंदी में मिल जाएगा क्रंची रोल पे। इसमें स्टोरी दिखाई जाती है एक टीनेजर डेंजी की, जिसका जिसका एक हादसे में उसके पेट पोचिता के साथ उसकी क्या बोलूँ बॉन्डिंग हो जाती है, फ्यूज़ हो जाता है, कुछ तो हो जाता है। जो पोचिता होता है वो एक डेविल होता है। डेविल्स क्या होते हैं ना, यहाँ के मॉन्स्टर होते हैं, मॉन्स्टर टाइप होते हैं, जिनको मारते हैं डेविल हंटर। और जब ऐसा होता है, जब पोचिता के साथ उसकी बॉडी फ्यूज़ हो जाती है, वो एक डेविल हंटर बन जाता है, जबकि उसे डेविल बनना चाहिए था और वो डेविल है, पर वो बिहेव करता है एज अ डेविल हंटर क्योंकि वो एक बेहतर लाइफस्टाइल चाहता है। और जो डेविल हंटर्स हैं वो उसको अपॉइंट कर लेते हैं, बताते हैं कि भाई लो तुम्हें घर, कपड़ा, मकान, खाना पीना सब मिलेगा। और डेंजी यही चाहता था क्योंकि उसकी जो परवरिश थी वो अच्छी नहीं थी, काफ़ी
पुअर था, इसी वजह से जब उसे ऐसी लाइफ़स्टाइल मिलती है, वो एक्सेप्ट कर लेता है जॉब को और फिर बन जाता है एक डेविल हंटर। अब देखो कि इसमें आगे क्या होता है, कितने डेविल्स को मारता है वो, कैसे स्टोरी आगे बढ़ती है। ये सच में एक अच्छा एनीमे है। इसका एनिमेशन बहुत ही बढ़िया है क्योंकि इसको एनिमेट किया है मापा ने। इसके फाइट सीन्स बहुत ही ज़्यादा कमाल के हैं। ये बहुत ही पॉपुलर एनीमे है, मुझे तो ऐसा लगता है तुमने देख भी रखा होगा, पर हिंदी में अगर नहीं देखा है तो देख सकते हो। सेकंड नंबर पे जो एनिमे है उसका नाम है रैंकिंग ऑफ किंग्स, जो कि एक अच्छा एनिमे है। इसे 8.5 की रेटिंग मिली है IMDb पे। ये हमें स्टोरी इसमें दिखाई जाती है बोजी की, जो कि एक पावरफुल किंग का बेटा होता है, पर वो स्ट्रांग नहीं होता अपने फादर जैसा। वो डेफ भी होता है और शायद बोल भी नहीं पाता, पर फिर भी एक अच्छा इंसान होता है। सब उसकी बुराई करते हैं, पर वो डिसाइड करता है कि वो वर्ल्ड का ग्रेटेस्ट किंग बनेगा। अब आगे देखो कि वो कैसे ये बनता है, कैसे क्या होता है, कैसे अपना सपना पूरा करता है। ये सच में एक बढ़िया एनिमे है जिसका एनिमेशन बहुत ही अच्छा है, बहुत ही रिफ्रेशिंग है। जिस तरह से इसके कैरेक्टर डिज़ाइंस और पूरा वर्ल्ड है ना, वो सही लगता है देखने में, बस अच्छा लगता है। और काफ़ी अच्छा एनिमे है। शायद इसके 2 सीजन्स हैं, तो तुम चाहो तो देख सकते हो। फर्स्ट नंबर पे जो शो है उसका नाम है विलेन सागा। इसके 2 सीजन्स है और 48 एपिसोड्स हैं। इसमें हमें स्टोरी दिखाई जाती है वाइकिंग्स के टाइम की, जहाँ एक माइटीएस्ट वाइकिंग जिसका नाम थॉर्स होता है, जिसे पायरेट्स मार देते हैं चीटिंग करके। और जो उसका बच्चा होता है थॉरफिन, वो डिसाइड करता है कि अपने फादर का बदला लेगा और उसका किलर एसलाद, शायद यही नाम होता है, उस पायरेट को मारेगा। अब वो अपनी पूरी लाइफ का गोल बना लेता है ये। पर ये तो सिर्फ पहले सीज़न की स्टोरी है। सेकंड सीज़न में देखना कि क्या होता है, किस तरह से इसका कैरेक्टर डेवलपमेंट होता है, और बहुत से लाइफ लेसन सीख लोगे इस एनिमे से। ये एक अच्छा एनिमे है और इसको ज़रूर बिल्कुल मत मिस करना। बस मैं बता रहा हूँ, ऐसे एनिमेस अगर तुम्हें हिंदी डब में मिल रहे हैं तो तुम्हें बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए। एक बार ज़रूर देखना है इसको। अभी इसकी काफ़ी हाइप चल रही है। हाल ही में इसका सीज़न 2 आया था और सीज़न 2 तो बहुत ही कमाल का था। मैं तुम्हें सच में सजेस्ट करूँगा कि दोनों ही बढ़िया सीज़न से, पहले वाले को विट स्टूडियो ने एनिमेट किया है और दूसरे सीज़न को मापा ने एनिमेट किया है। दोनों ने ही बहुत बढ़िया काम करा है और हाँ, बहुत ही अच्छा शो है, मिस मत करना। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलूंगा तुमसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करो वीडियो को, और अगर तुम्हें कोई कमी दिखाई दी हो तो कमेंट में बताना। आज की वॉइस थोड़ी अच्छी नहीं लगी होगी, थोड़ी सी बेकार रही होगी। इसके पीछे कारण है कि मेरी तबीयत उतनी सही नहीं है, पर शायद नेक्स्ट टाइम से अच्छी हो। इसी वजह से मैं 2 दिन तक वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। बाकी थोड़ा सपोर्ट दिखाओ और क्या, बस। और बस यही। टेक केयर एंड बाय।